एक बकरी और उसका बच्चा दिन भर खेत में हल चलाकर भुट्टे की खेती करते थे और पानी डालते थे। धीरे धीरे भुट्टे का पेड़ बड़ा हो गया, लेकिन एक दिन एक बंदर तलवार लेकर खेत में आया और भुट्टे का पेड़ काटने लगा। बकरी ने रोकने की कोशिश की, पर बंदर ने उस पर वार कर दिया और बकरी मर गई। ये देख बकरी का बच्चा जोर जोर से रोने लगा और पुलिस को फोन किया। पुलिस आई, बच्चे की बात सुनी और बंदर को पकड़कर जेल ले गई। ये क्या, आपने इस बच्चे के लिए अभी तक एक लाइक किया?